रात के इस आखिरी पहर में जब खामोशी का गहरा समंदर चारों तरफ फैल जाता है, तो मेरी रूह तेरे इश्क के रोशन चिराग तले तन्हा बैठकर तुझसे बातें करने लगती है। मैं जब भी अपनी अदास खिड़की पर जाकर दूर आसमान में चमकते हुए शफ़क़ के आखिरी तारे को तकता हूँ, तो यूं महसूस होता है जैसे वो तारा भी मेरी ही तरह ज़माने की बेवफाई और तन्हाई का दर्द समेटे अफ़क़ के कोने में चुपचाप सिसक रहा हो। तुमसे जड़े वो हंसे लम्हात, वो शाम के सायों में नदी के किनारे खामोश बैठकर एक दूसरे की सांसों का शोर सुनना, और रातों को देर तक जाग कर आने वाले दिनों के पाकीज़ा ख्वाब बनना अब मेरी इस बेरंग और बोझल जिंदगी का वाहिद कीमती एहसासा बन चुका है। इंसान का दिल भी कितना अजीब होता है कि जो लम्हे और जो चेहरे इसकी जिंदगी से हमेशा के लिए मिट चुके होते हैं, ये इन्हीं की तलाश में उम्र भर भटकता रहता है। तुमने तो बदली हुई हवाओं के साथ अपनी समत इतनी बेदर्दी और सफाई से मोड़ ली, जैसे हमारे दरमियान मोहब्बत का कोई वजूद ही न था। पर मेरा ये नादान दिल आज भी असीदास मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़कर पीछे मुड़कर देखना भी गवारा नहीं क्या था। दुनिया के लोग मुझसे रोज मिलते हैं, मेरी आंखों में छुपे इस गहरे सन्नाटे को देखकर मुझे मशवरे देते हैं कि माजी की इन जली हुई तपश को छोड़कर अपने हाल में खुश रहना सीखो। पर मैं इन बेखबर दुनिया वालों को कैसे बताऊं कि मेरी मौजूदा सांसें तो तेरी ही यादों के सहारे चल रही हैं। अगर मैंने तुझे अपने हाफिज़े से मिटा दिया तो मेरी अपनी हस्ती का कोई नशा बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर दर्द को, हर छिपे हुए आंसू को अपने दिल के नहाने में एक अनमोल मोती की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाक़िब ज़रिया है जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा और पाकीज़ा एहसास दिलाता है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहली बूंद मेरी खिड़की के शीशे पर गिर कर बिखरती है, तो मुझे वो तमाम पुराने भीगे सावन याद आ जाते हैं, जब हम बारिश के कतरों को अपने हाथों की प्यालियों में समेट कर बच्चों की तरह खुश हवा करते थे। अभी वही बरसात होती है, वही ठंडी हवाएं फजा में गूंजती हैं, और वही मिट्टी की सौंधी खुशबू चारों सौ फैलती है। पर मेरे हाथ बालकल खाली
और ठंडे हैं, और इनमें तेरा वो नर्म लम्स और दिल का करार मौजूद नहीं है। मुझे अपने खालिक से या अपनी सियाह तकदीर की किताब से कोई शुकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और बेलौस चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शुक्र की तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे इस कायनात के किसी भी कोने में रहो, जिसकी दुनिया को भी अपने वजूद और नूर से मांग कर रहे हो। मेरे बस अपने रब से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया आने वाला दिन बहार की खुशबू लेकर आए, और तुम्हारी खूबसूरत आंखों में कभी उदासी का कोई धुंधला साया न ठहरे। मैं अपने इस तड़पते हुए जज्बे को इन नगमों, इन तहरीरों और इन दिलकश लफ्जों के कालब में ढालता रहूंगा, ताकि ये आने वाला जमाना जान सके कि एक ऐसी चाहत भी थी जो विसाल से महरूम होकर भी अपनी आखिरी सांस तक सच्ची और बेलौस रही। शहर की इन चमकती और रौनक से भरी गलियों में जब मैं शाम को अकेला कदम बढ़ाता हूँ, तू हवा का हर सर्द झुमका मुझे तेरी ही जुल्फों की खुशबू का पैगाम देता है, और मैं बेख्तियार अपनी आंखें बंद करके इस नायाब लम्हे को अपने अंदर उतारने की नाकाम कोशिश करता हूँ। जिंदगानी के इस दुश्वार पथरीले और परखार रास्ते पर अकेले कदम उठाना अब मेरी तकदीर का मुस्तकिल हिस्सा बन चुका है, और मैंने इस तन्हाई और दर्द को ही अपना सच्चा दोस्त और हमसफर मान लिया है। मैं रोज अपने इस इल्जे हुए दिल के हाथों मजबूर होकर माज़ी की इन गलियों का चक्कर लगाता हूँ। रात के इस आखिरी पहर में जब खामोशी का गहरा समंदर चारों तरफ फैल जाता है, तो मेरी रूह तेरे इश्क के रोशन चिराग कले तन्हा बैठकर तुझसे बातें करने लगती है। मैं जब भी अपनी अदास खिड़की पर जाकर दूर आसमान में चमकते हुए शफक के आखिरी तारे को तकता हूँ, तो यूं महसूस होता है जैसे वो तारा भी मेरी ही तरह ज़माने की बेवफाई और तन्हाई का दर्द समेटे अफक के कोने में चुपचाप सिसक रहा हो। तुमसे जड़े वो हसीन लम्हात वो शाम के सायों में, नदी के किनारे खामोश बैठकर एक दूसरे की सांसों का शोर सुनना, और रातों को देर तक जाग कर आने वाले दिनों के पाकीज़ा ख्वाब बनना अब मेरी इस बेरंग और बुझल जिंदगी का बाहत के मटी सासा बन चुका है। इंसान का दिल भी कितना अजीब होता है कि जो लम्हे और जो चेहरे इसकी जिंदगी से हमेशा के लिए मिट चुके होते हैं, ये इन्हीं की तलाश में उम्र भर भटकता रहता है। तुम
तुमने तो बदली हुई हवाओं के साथ अपनी समत इतनी बेदर्दी और सफाई से मोड़ ली। जैसे हमारे दरमियान मोहब्बत का कोई वजूद ही न था। पर मेरा ये नादान दिल आज भी असीदास मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़कर पीछे मुड़कर देखना भी गवारा नहीं क्या था। दुनिया के लोग मुझसे रोज मिलते हैं, मेरी आंखों में छुपे इस गहरे सन्नाटे को देखकर मुझे मशूरे देते हैं कि माजी की इन जली हुई तपिश को छोड़कर अपने हाल में खुश रहना सीखो। पर मैं इन बेखबर दुनिया वालों को कैसे बताऊं कि मेरी मौजूदा सांसें तो तेरी ही यादों के सहारे चल रही है। अगर मैंने तुझे अपने हाफिजे से मिटा दिया तो मेरी अपनी हस्ती का कोई नशा बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर दर्द को, हर छुपे हुए आंसू को अपने दिल के नहा खाने में एक अनमोल मोती की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाहिद जरिया है जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा और पाकीज़ा एहसास दिलाता है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहली बूंद मेरी खिड़की के शीशे पर गर कर बिखरती है, तू मुझे वो तमाम पुराने भीगे साबुन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश के कतरों को अपने हाथों की प्यालियों में समेट कर बच्चों की तरह खुश हवा करते थे। अब भी वही बरसात होती है, वही ठंडी हवाएं सजा में गूंजती है, और वही मिट्टी की सुगंधी खुशबू चारों सौ फैलती है। पर मेरे हाथ बाल कल खाली और ठंडे हैं, और इनमें तेरा वो नरम लम्स और दिल का करार मौजूद नहीं है। मुझे अपने खालिक से या अपनी सियाह तकदीर की किताब से कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और बेलौस चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शुक्वे की तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे इस कायनात के किसी भी कोने में रहो, जिसकी दुनिया को भी अपने वजूद और बूर से मातर कर रहे हो, मेरी बस अपने रब से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया आने वाला दिन बहार की खुशबू लेकर आए, और तुम्हारी खूबसूरत आँखों में कभी अदासी का कोई धुंधला साया न ठहरे। मैं अपने इस तड़पते हुए जज्बे को इन नगमों, इन तहरीरों और इन दिलकश लफ्जों के गालब में ढालता रहूंगा, ताकि ये आने वाला जमाना जान सके कि एक ऐसी चाहत भी थी जो विसाल से महरूम हो कर भी अपनी आखिरी सांस तक सच्ची पाक और बेलौस रही। शहर की इन चमकती और रौनक से भरी गलियों में जब मैं शाम को अकेला कदम बढ़ाता हूँ, तू हवा का हर सर्द झोंका मुझे तेरी ही जुल्फों की खुशबू का पैगाम देता है, और मैं बेइख्तियार अपनी आंखें बंद करके इस नायाब लम्हे को अपने अंदर उतारने की नाकाम कोशिश करता हूँ। जिंदगानी के इस दुश्वार पथरीले और बरखार रास्ते पर अकेले कदम उठाना अब मेरी तकदीर का मुस्तकल हिस्सा बन चुका है, और मैंने इस तन्हाई और दर्द को ही अपना
और हम सफर मान लिया है। मैं रोज अपने इस इल्झे हुए दिल के हाथों मजबूर होकर माजी की इन गलियों का चक्कर लगाता हूँ, जो मुझे अंदर से खोखला कर रही है। काश तुमने इस बेलौस प्यार का एहतराम क्या होता, काश तुमने मेरी खलूस को यूं रास्ते की धूल न बनाया होता। लेकिन शायद मेरे नसीब में सिर्फ तेरे नाम का वर्त करना ही लिखा था। तुम मेरी जिंदगी का वो आफताब थे जो एक बार डूबा तो फिर कभी मेरी अफक पर न रात के इस आखिरी पहर में जब खामोशी का गहरा समंदर चारों तरफ फैल जाता है, तो मेरी रूह तेरे इश्क के रोशन चिराग तले तन्हा बैठकर तुझसे बातें करने लगती है। मैं जब भी अपनी अदास खिड़की पर जाकर दूर आसमान में चमकते हुए शफक के आखिरी तारे को तकता हूँ, तो यूं महसूस होता है जैसे वो तारा भी मेरी ही तरह ज़माने की बेवफाई और तन्हाई का दर्द समेटे अफक के कोने में चुपचाप सिसक रहा हो। तुमसे जड़े वो हंसे लम्हात, वो शाम के सायों में नदी के किनारे खामोश बैठकर एक दूसरे की सांसों का शोर सुनना, और रातों को देर तक जाग कर आने वाले दिनों के पाकीज़ा ख्वाब बनना अब मेरी इस बेरंग और बोझल जिंदगी का वाहिद कीमती एहसासा बन चुका है। इंसान का दिल भी कितना अजीब होता है कि जो लम्हे और जो चेहरे इसकी जिंदगी से हमेशा के लिए मिट चुके होते हैं, ये इन्हीं की तलाश में उम्र भर भटकता रहता है। तुमने तो बदली हुई हवाओं के साथ अपनी समत इतनी बेदर्दी और सफाई से मोड़ ली, जैसे हमारे दरमियान मोहब्बत का कोई वजूद ही न था। पर मेरा ये नादान दिल आज भी असीदास मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़कर पीछे मुड़कर देखना भी गवारा नहीं क्या था। दुनिया के लोग मुझसे रोज मिलते हैं, मेरी आंखों में छुपे इस गहरे सन्नाटे को देख कर मुझे मशवरे देते हैं कि माजी की इन जली हुई तपश को छोड़कर अपने हाल में खुश रहना सीखो। पर मैं इन बेखबर दुनिया वालों को कैसे बताऊं कि मेरी मौजूदा सांसें तो तेरी ही यादों के सहारे चल रही हैं। अगर मैंने तुझे अपने हाफिजे से मिटा दिया तो मेरी अपनी हस्ती का कोई नशा बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर दर्द को, हर छिपे हुए आंसू को अपने दिल के नहाने में एक अनमोल मोती की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाक़िफ़ ज़रिया है जो मुझे तेरे
करीब होने का सच्चा और पाकीज़ा एहसास दिलाता है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहली बूंद मेरी खिड़की के शीशे पर गर कर बिखरती है, तो मुझे वो तमाम पुराने भीगे सावन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश के कतरों को अपने हाथों की प्यालियों में समेट कर बच्चों की तरह खुश हवा करते थे, अभी वही बरसात होती है, वही ठंडी हवाएं फजा में गूंजती है, और वही मिट्टी की सौंधी खुशबू चारों सौ फैलती है। पर मेरे हाथ बालकल खाली और ठंडे हैं, और इनमें तेरा वो नरम लम्स और दिल का करार मौजूद नहीं है। मुझे अपने खालिक से या अपनी सियाह तकदीर की किताब से कोई शुकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और बेलौस चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शुक्र की तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे इस कायनात के किसी भी कोने में रहो, जिसकी दुनिया को भी अपने वजूद और नूर से माकर कर रहे हो, मेरे बस अपने रब से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया आने वाला दिन बहार की खुशबू लेकर आए, और तुम्हारी खूबसूरत आंखों में कभी उदासी का कोई धुंधला साया न ठहरे। मैं अपने इस तड़पते हुए जज्बे को इन नगमों, इन तहरीरों और इन दिलकश लफ्जों के कालब में ढालता रहूंगा, ताकि ये आने वाला जमाना जान सके कि एक ऐसी चाहती थी जो विसाल से महरूम होकर भी अपनी आखिरी सांस तक सच्ची और बेलौस रही। शहर की इन चमकती और रौनक से भरी गलियों में जब मैं शाम को अकेला कदम बढ़ाता हूँ, तो हवा का हर सर्द झुमका मुझे तेरी ही जुल्फों की खुशबू का पैगाम देता है, और मैं बेख्तियार अपनी आंखें बंद करके इस नायाब लम्हे को अपने अंदर उतारने की नाकाम कोशिश करता हूँ। जिंदगानी के इस दुश्वार पथरीले और परखार रास्ते पर अकेले कदम उठाना अब मेरी तकदीर का मुस्तकिल हिस्सा बन चुका है, और मैंने इस तन्हाई और दर्द को ही अपना सच्चा दोस्त और हमसफर मान लिया है। मैं रोज अपने इस इल्जे हुए दिल के हाथों मजबूर होकर माज़ी की इन गलियों का चक्कर लगाता हूँ। रात के इस आखिरी पहर में जब खामोशी का गहरा समंदर चारों तरफ फैल जाता है, तो मेरी रूह तेरे इश्क के रोशन चिराग कले तन्हा बैठकर तुझसे बातें करने लगती है। मैं जब भी अपनी अदास खिड़की पर जाकर दूर आसमान में चमकते हुए शफक के आखिरी तारे को तकता हूँ, तो यूं महसूस होता है जैसे वो तारा भी मेरी ही तरह ज़माने की बेवफाई और तन्हाई का दर्द समेटे अफक के कोने में चुपचाप सिसक रहा हो,
तुमसे जड़े वो हसीन लम्हात, वो शाम के सायों में। नदी के किनारे खामोश बैठकर एक दूसरे की सांसों का शोर सुनना, और रातों को देर तक जाग कर आने वाले दिनों के पाकीज़ा ख्वाब बनना। अब मेरी इस बेरंग और बुझल जिंदगी का बाहित के मटी सासा बन चुका है। इंसान का दिल भी कितना अजीब होता है कि जो लम्हे और जो चेहरे इसकी जिंदगी से हमेशा के लिए मिट चुके होते हैं। ये इन्हीं की तलाश में उम्र भर भटकता रहता है। तुमने तो बदली हुई हवाओं के साथ अपनी समत इतनी बेदर्दी और सफाई से मोड़ ली, जैसे हमारे दरमियान मोहब्बत का कोई वजूद ही न था। पर मेरा ये नादान दिल आज भी असीदास मोड़ पर ठहरा हुआ है, जहाँ तुमने आखिरी बार मेरा हाथ छोड़कर पीछे मुड़कर देखना भी गवारा नहीं क्या था। दुनिया के लोग मुझसे रोज मिलते हैं, मेरी आंखों में छुपे इस गहरे सन्नाटे को देखकर मुझे मशूरे देते हैं कि माजी की इन जली हुई तपिश को छोड़कर अपने हाल में खुश रहना सीखो। पर मैं इन बेखबर दुनिया वालों को कैसे बताऊं कि मेरी मौजूदा सांसें तो तेरी ही यादों के सहारे चल रही है। अगर मैंने तुझे अपने हाफिजे से मिटा दिया तो मेरी अपनी हस्ती का कोई नशा बाकी नहीं रहेगा। मैंने तेरे दिए हुए हर दर्द को, हर छुपे हुए आंसू को अपने दिल के नहा खाने में एक अनमोल मोती की तरह संभाल कर रखा है, क्योंकि यही वो वाहिद जरिया है जो मुझे तेरे करीब होने का सच्चा और पाकीज़ा एहसास दिलाता है। बरसात के मौसम में जब बारिश की पहली बूंद मेरी खिड़की के शीशे पर गर कर बिखरती है, तू मुझे वो तमाम पुराने भीगे साबुन याद आ जाते हैं। जब हम बारिश के कतरों को अपने हाथों की प्यालियों में समेट कर बच्चों की तरह खुश हवा करते थे। अब भी वही बरसात होती है, वही ठंडी हवाएं सजा मैं गूंजती है, और वही मिट्टी की सुगंधी खुशबू चारों सौ फैलती है। पर मेरे हाथ बाल कल खाली और ठंडे हैं, और इनमें तेरा वो नरम लम्स और दिल का करार मौजूद नहीं है। मुझे अपने खालिक से या अपनी सियाह तकदीर की किताब से कोई शिकवा या शिकायत नहीं है, क्योंकि सच्ची और बेलौस चाहत कभी अपने महबूब से बदले हिसाब या शुक्वे की तमन्ना नहीं करती। तुम चाहे इस कायनात के किसी भी कोने में रहो, जिसकी दुनिया को भी अपने वजूद और बूर से मातर कर रहे हो, मेरी बस अपने रब से यही दुआ है कि तुम्हारा हर नया आने वाला दिन बहार की खुशबू लेकर आए, और तुम्हारी खूबसूरत आँखों में कभी उदासी का कोई धुंधला साया न ठहरे। मैं अपने इस तड़पते हुए जज्बे को इन नगमों, इन तहरीरों और इन दिलकश लफ्जों के कालब में ढालता रहूंगा, ताकि ये आने वाला जमाना जान सके कि एक ऐसी चाहत भी थी जो विसाल से
होकर भी अपनी आखिरी सांस तक सच्ची पाक और बेलौस रही। शहर की इन चमकती और रौनक से भरी गलियों में जब मैं शाम को अकेला कदम बढ़ाता हूँ, तू हवा का हर सर्द झोंका मुझे तेरी ही जुल्फों की खुशबू का पैगाम देता है। और मैं बेइख्तियार अपनी आंखें बंद करके इस नायाब लम्हे को अपने अंदर उतारने की नाकाम कोशिश करता हूँ। जिंदगानी के इस दुश्वार पथरीले और बरखार रास्ते पर अकेले कदम उठाना अब मेरी तकदीर का मुस्तकल हिस्सा बन चुका है। और मैंने इस तन्हाई और दर्द को ही अपना सच्चा दोस्त और हमसफर मान लिया है। मैं रोज अपने इस इल्झे हुए दिल के हाथों मजबूर होकर माजी की इन गलियों का चक्कर लगाता हूँ, जो मुझे अंदर से खोखला कर रही है। काश तुमने इस बेलौस प्यार का एहतराम क्या होता। काश तुमने मेरी खलूस को यूं रास्ते की धूल न बनाया होता। लेकिन शायद मेरे नसीब में